कोई ग्रीन से अलावा किसी और से मदद नहीं मांगी जा सकती है। कभी कभार ये सुनने में आता है कि नमाज से मदद मांगो और सब्र से मदद मांगो, क्योंकि आयत करीमा में उसका बयान है। क्या आप लोगों ने भी ऐसा सुना? मैंने ऐसा कुछ लोगों को कहते हुए सुना है कि नमाज से मदद मांगो और सब्र से मदद मांगो, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन गैरुल्लाह से भी मदद मांगने का हुक्म देता है। क्या इस आयत करीमा में यही जिक्र किया गया है? ऐसा लगता है आपको? नहीं, यहां मदद मांगने का हुक्म दिया गया लेकिन ये नहीं कहा गया किससे मदद मांगो। हाँ, जरिया और रास्ता बताया गया कि ऐसा आप करेंगे तो आपकी मदद की जाएगी, ऐसा अगर आप करेंगे तो आपकी मदद यकीनी है, आपकी मदद होगी। ये रास्ता है, ये रास्ता आप देखें, रास्ते की निशानदेही और रहनुमाई करने के। क्या गैरुल्लाह से मदद मांगी ही नहीं जा सकती? ये मांग सकते हैं? और मदद आपस में एक दूसरे की
خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑھ چڑھ کر کے دوسروں کی مدد کر لیتے. اسی لیے جب آپ بھاگے بھاگے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور کہا مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، ایسا لگتا ہے کہ میں کچھ ہوں، بہت بڑا معاملہ ہمارے ساتھ ہونے والا ہے، ہلاکت کا خوف. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند خوبیوں کا تذکرہ کیا اور کہا آپ ایسے بے سہارا لوگوں کے کام آتے ہیں، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، سچ بولتے ہیں، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، مصیبتوں میں لوگوں کے سہارا بن جاتے ہیں، ایسے سجن انسان کو اور ضائع کرے گا ایسے نہیں. لوگوں کے کام آنا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ ضائع ہونے والے لوگوں میں سے نہیں ہیں، یعنی وہ اچھا کام ہے آپ کر رہے ہیں، ایسے کاموں کو اللہ پسند کرتا ہے، ضائع کرنا نہیں، آپ کی رب کی طرف سے مدد ہے. بلکہ بعض احادیث میں تو یہاں تک آ گیا، صحیح مسلم کی روایت ہے، من استطاع منکم ان ینفع اخاہ فلیفعل. آپ میں سے کوئی بھی شخص اگر اپنے بھائی کی مدد کر سکتا کیا کرے، اس کو نفع پہنچا سکتا تو پہنچائے. حکم دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، من استطاع، اگر آپ کے اندر طاقت ہے کہ اپنے کسی بھائی کو آپ نفع پہنچائیں کیا کرنا چاہیے، پہنچانا چاہیے، آگے بڑھ کر کے ہمیں وہ کام کو انجام دینا چاہیے. اتنا ہی نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی مدد کا بھی یقین دلایا کہ اللہ رب العالمین اس بندے کی مدد کرتا اگر وہ بندہ کسی کے کام آ جاتا ہے. اللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی. جب تک کوئی شخص کسی کی مدد میں ہوتا رب اس کی مدد کرتا، تو ایسا ہی نہیں ہے بلکہ بہت بڑے اجر کا یہ کام ہے. ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں بتایا ہے، خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سب سے اچھے وہ لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کے لیے بہت بڑے نفع اور فائدے کا ذریعہ اور سبب بن جاتے ہیں. لوگوں کے کام جو بہت زیادہ آتے ہیں وہ لوگوں میں سب سے اچھے ہوتے ہیں، تو یہ کام تو اچھا ہے، ہم اس کو شرک کیسے کہہ سکتے ہیں؟ کہہ سکتے ہیں شرک ہے اگر کوئی شخص کسی سے اس طرح کرتا نہیں نا. لیکن ایک دائرے کے اندر فطری جو قوت اللہ رب العالمین نے کسی شخص کو عطا فرمائی ہے، فطری قوت، فطری قوت جو ہر شخص کو اللہ رب العالمین نے دی ہے، اس دائرے میں اگر ایک شخص دوسرے سے کچھ طلب کرتا تو اس کے لیے جائز. فطری قوت، کسی نے دیا فطری قوت، رب نے دی ہاتھ میں قوت، دماغ میں قوت، یہ کس نے عطا فرمائی؟ کبھی کبھی دماغ سے بھی تو کام کرتے اور وہ کام بن جاتا، ذہن لگاتے ہیں اس کو یوں یوں کرتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، جو جس کو کہتے ہیں جگاڑ لگاتے ہیں. اچھا کتنے لوگ ماہر ہوتے ہیں، بہت سارے میدان کے، بہت سارے میدانوں کے بہت سارے ماہر ہوتے ہیں اور ماشاء اللہ آتے ہیں اپنی فنکاری دکھاتے ہیں اور کسی کا کام بن جاتا ہے. یہ سارے کے سارا مدد ہی ہے، یہ سب پورا مدد ہو. مدد کرنے پر ابھارا بھی گیا ہے، مدد کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بھی بڑھے ہیں، لیکن یہ سارا معاملہ ایک دائرے میں، ایک دائرے کے اندر میں، یہ دائرہ انسانی قوت جو فطری طور پر اللہ نے اسے عطا فرمائی ہے اسی دائرے میں رہ کر کے
एक दायरा और है जो उस इतनी कुव्वत के ऊपर है, और ये दूसरा दायरा अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए खास, उसके अलावा किसी और की पहुंच नहीं है। सोचते हैं कि आज जरा बारिश हो जाए, ऐसे सोचते हैं तो आप जरा बड़े आदमी हैं, आपसे कहते हैं जरा कुछ कीजिएगा, बारिश होना जरूरी है, चलेगा। मैं आप जैसे महान लोग अगर चाह लेंगे तो बहुत कुछ हो जाएगा। ऐसा हम किसी के सामने जा करके लोग जाते हैं मांगते हैं, लोग जाते हैं और मांगते हैं। ऐसी बहुत सारी चीजें, ऐसे बहुत सारे उनकी अपनी जिंदगी के काम। अच्छा, दिल के अंदर बेचैनी की खिला है, हम चाहते हैं हमारी बेचैनी खत्म हो जाए, हमें सुकून मिले। क्या हम किसी इंसान से कह सकते बहुत बेचैन, बहुत तबीयत बिल्कुल किसी हालत पे करार आ ही नहीं रहा है, तो जरा कुछ कीजिए हमारे लिए, कर सकते किसी इंसान से ऐसा? बेचैनी कोई इंसान नहीं कर सकता, जानते हैं ये सारे असबाब क्या है, जैसे पंखा लगा हुआ है, लाइट लगी हुई है,
کیا ملتا ہے؟ کیا ملتا ہے اسے؟ کچھ ملتا بھی نہیں اسے. جو پنکھا چل رہا ہے, لائٹ جل رہی ہے اور اے سی بھی آپ چلا رہے ہیں, اس سے کیا ملے گا؟ چلو نیچے یہ فرش اچھا نہیں ہے, آپ گدا بھی لگا سکتے ہیں, آپ صوفے بھی بیٹھ سکتے ہیں, کیا ملے گا اس سے؟ کیسے سکون ملے گا؟ بچے کو آپ اپنے کلیجے سے لگا رہے ہیں,
बेसी देर हो रहा है कि उसे सुकून चाहिए, अब आप सुकून देने के लिए तैयार नहीं क्योंकि आप बहुत मशहूर हैं, आपके पास वक्त ही नहीं, फुर्सत ही नहीं, इसलिए रो रहा है, बुला रहा है आपको, आइए हमें सुकून चाहिए। उस बच्चे को सुकून तब मिलेगा जब माँ उसको अपने कलेजे से लगा करके उसको थोड़ी देर के लिए खत्म, उसकी सारी बेचैनी खत्म, उसकी सारी बेचैनी खत्म। सुकून और राहत चाहिए उसके दिल को, उसकी जो बेचैनी अब्दुल्ला उसी तरह से हो गई। तो कभी कभार हमारे रूह को ग़िज़ा की ज़रूरत पड़ती है, जैसे जिस्म को ग़िज़ा की ज़रूरत है ऐसे हमारे रूह को ग़िज़ा की ज़रूरत पड़ती है। और जब हम मुसलसल उसको ग़िज़ा से मारूम करते हैं तो भूखा होकर के और रोता भी है, चिल्लाता भी है, बेचैनी के आलम में टहकता भी है, इधर उधर परेशान परेशान सा रहता है, समझ नहीं पाता करे क्या। उसका सबसे अच्छा इलाज है भूखे को क्या खिला दें, खाना खिला दें, उसको खाना खिलाइए, उसको खाना खिलाइए, उसको सुकून मिल जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी बेचैनी आती थी तो क्या करते थे, नमाज के नीचे चले जाते थे। कोई बड़ा अहम मामला, इधर अहम मामला, कोई भी मामला जो आपको हम मोहम में डाल सकता था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते थे, शुरू करते थे। यही उसकी खुदा है, यही ग़िज़ा है। जब कोई खाली जगह आपके अंदर आएगी तो शयातीन अपना काम चालू करते हैं, वहां कम से कम जो वो कर सकते हैं आपको बेचैन करने के जो रास्ते हैं वो अपना काम चालू कर देते हैं। आप चाहते हैं कि सुकून मिल जाए तो रब्बे करीम ने सीधा सीधा रास्ता बता दिया, आप उसे बता दे। इसीलिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, तुम्हारी तरह से नहीं हूं, इन्नी अबीतु युतइमुनी रब्बी वयस्कीनी, मैं तुम्हारी तरह से नहीं हूं, मैं रात में रात का वक्त में गुजारता हूं, मेरा रब क्या खिलाता पिलाता है, रात का वक्त में बिताता हूं, मेरा रब क्या करता है, मुझे खिलाता पिलाता है। अच्छा तो रात में क्या दाल चावल खाते हैं, उठ के नमाज पढ़ते थे, रात को उठ के नमाज पढ़ते थे, तो खाते थे पीते थे, उससे इंसान के जिस्म को ताकत मिलती है। ऐसे ही अगर रब का जिक्र करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, ज्यादा वक्त उसके जिक्र में, फिक्र में, शुक्र में अपने आप को लगाते हैं तो ये खाने और पानी के मंजिल और उसके दर्जे में, उसी को आपने साफ तौर से समझाया, आपने क्यों खिला रहा है पिला रहा है समझाया कि ऐसे जैसे बगैर खाने और पानी के आदमी एकदम बेचैन हो जाता है, जिस्मानी एतबार से कमजोर पड़ जाता है, ऐसे ही रूहानी एतबार से भी अगर उसे आप पूरी पाबंदी के साथ उसे गज़ा नहीं फराहम करेंगे तो ये हालात उसके ऊपर आएंगे। जो इंसान के फितरी ताकत के दायरे में है वो कर सकता है, वो फितरी दायरे में उसके है कि वो कुरान उठाए और पढ़े, कर सकता है कि नहीं, उसके फितरी दायरे में है कि वो खड़ा हो नमाज पढ़े बेचैनी को दूर कर सकता है कि नहीं, उसके फितरी दायरे में है कि रब्बे करीम से दुआ मांगे, कर सकता है इतना कि नहीं। ये सब असबाब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिए हैं बेचैनियों को दूर करने के लिए, सुकून हासिल करने के लिए, जिसका आराम अलग और दिल का सुकून अलग। हाँ थोड़ी सी गलत फहमी ना हो तो यहाँ मैं ये जिक्र कर दूँ, एक है तौफीक और एक है अमल, दो अलग अलग है। ये जो अभी मैंने जिक्र किया ये सब अमल है, इसे जो मैंने जिक्र किया ऐसा क्या था, और इन कामों को अंजाम देने के लिए पहले इरादा बनता है, पहले क्या बनता है, इरादा, दिल के अंदर एक इरादा बनता है
और इरादा बनने के साथ हाथ पैर हरकत में आ जाते हैं। जैसे इरादा बनाए कि भी चाय पीनी है तो उठेंगे और जहाँ चाय बनती है वहाँ जा करके बैठ जाते हैं। इरादा बना यहाँ और पैर नहीं होगा तो ये जो इरादा है जिसको तौफीक कहते हैं, इरादा पैदा करना, इरादा भी मखलूक है। तौफीक जो कहते हैं वो भी मखलूक है। कौन पैदा करता है उसको? अल्लाह, वो भी मखलूक है। अल्लाह खलकुकुम वमा तअलकुम, अल्लाह खलकुकुम वमा तअलकुम, अल्लाह ने तुमको भी पैदा किया और तुम्हारे आमाल को भी आमाल से मुराद हम जो कुछ भी करते हैं, जो कुछ भी हम सोचते हैं, जिन चीजों का हम इरादा बनाते हैं, ये सब चीज किसकी पैदा की हुई है? रब उसका खालिक है। हमें इजाजत है कि उस चीज को हम इस्तेमाल कर सकें। हमें इजाजत है रब की पैदा की हुई सारी चीजों को इस्तेमाल करने की, हमें इजाजत दी गई है। हमारे लिए मुबाह है, जायज है, पैदा हम नहीं कर सकते। अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, ये सब इरादे के बाद ही है। इरादा को पैदा करने वाला तो यही तौफीक, इसी का नाम तौफीक। इरादा और कुव्वत, ये दो चीजें ऐसी हैं कि इंसान के अंदर जमा हो जाती हैं तो उसको एक कलमे से हम ताबीर करते हुए कहते हैं फला शख्स को तौफीक मिली है, फला शख्स को तौफीक मिली है, फला शख्स को तौफीक मिली है। क्या मिला उसको? रब ने क्या दिया उसको? इरादा दे दिया और कुव्वत दे दिया। ये दो चीज है या एक ही है? ये दो अलग अलग चीज है। इरादा अलग, कुव्वत अलग। कैसे? इरादा दिल से सोचने का नाम, इरादा दिल से सोचने का नाम, और कुव्वत उस सोची हुई चीज को अंजाम तक पहुंचाने का नाम है। सोची हुई चीज को जो हमारे नियत और दिल के अंदर बनने वाली कैफियत का नाम है, उसे अमल तक पहुंचाने के लिए जिस चीज की जरूरत है उसको कुव्वत कहा जाता है। अल्लाह ना करे हाथ पैर अगर आपके काम नहीं करते, आप अजान की आवाज सुनने के बाद मस्जिद में आ सकते कैसे? कुव्वत ही कुव्वत ही नहीं आ सकते। इसीलिए तो कहते हैं हय्या अलस सलाह, जब बुलाया गया आओ आओ, तो अल्लाह अगर तुम्हें ताकत देगा तो हम क्यों नहीं जाएंगे? तो हम क्या उसके जवाब में कहते हैं? क्या कहते हैं? नहीं कहते क्या? कहते क्या? कहते ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। हम उसके जवाब में कहते ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। रब की कुव्वत के बगैर हम इस बेहतर से बेहतर काम को अंजाम नहीं दे सकते। हमें सिखाया गया कि हम कुव्वत मांगे अल्लाह रब्बुल आलमीन से, सिखाया गया, क्योंकि जब वो हमें कुव्वत देगा, और इसी का नाम है इस्तेआना, जिसका हुक्म दिया गया है अल्लाह ने हम सही, ये अमूमी तौर पर है, वो खुसूसी तौर पर। हमें कदम कदम पे अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगने का हुक्म दिया गया, कदम कदम पे। हम क्यों कहते हैं हर काम के शुरू में बिस्मिल्लाह? क्यों कहते हैं बिस्मिल्लाह? का मानी क्या है? अल्लाह की मदद से, अल्लाह की तौफीक से, रब की मदद से। वो अगर हमें मदद नहीं देगा, कुव्वत में हासिल नहीं होगी, हम यहां से उठ नहीं सकते। हम जो बोल रहे हैं जुबान को बोल सकते हैं, रब की तौफीक से, उसकी मदद से, उसकी फजल से, उसकी नेमतों की बरखा बरसती रहती है तो हम बोल भी लेते हैं, देख भी लेते हैं, चल भी लेते हैं, उठ भी लेते हैं, बैठ भी लेते हैं। उसकी नेमत की बरखा बरसती ही रहती है हर हर पल। अच्छा एक चीज में लॉकडाउन और कोरोना वायरस के मुनासबत से जो रब करीम ने सांस को अंदर और बाहर लेने की ताकत हमें दी है, सांस
گزرتا ہے کہ رب کی اس نعمت کے بغیر ہم زندہ رہ سکے؟ یہی تو ہے مانگنا، اسی کو تو مانگنا کہتے ہیں، مدد مانگنا. تو کوئی بھی لمحہ، کوئی بھی لحظہ انسان کی زندگی کا ایسا نہیں ہے، پل پل میں وہ رب کے فضل کا، اس کی رحمتوں کا وہ محتاج ہے. مانگے، مانگے، خوب مانگے. رب کے ہاتھ میں یہ سب قوتوں کا دینا، ارادوں کا دینا، یہ اس کے ہاتھ میں. ہاں انسان ان چیزوں کو سہارا بنا لے جن چیزوں سے خوش ہو کر کے ہمارا رب ان کو نوازتا ہے، وہ سہارا سہارا کیوں دے گا ہمارا رب؟ کیا ذریعہ ہے، کیا راستہ ہے؟ آیت کریمہ میں اس کا بیان ہے، بصبر وقت بہت ہو گیا ہے، انشاءاللہ شاید کسی اور وقت میں باقی باتوں